हमें शेर देखना है। और शेर ने तुम्हें देख लिया तो? मतलब हमें शेर का फोटो खींचना है। शेर ने तुम्हें खींच लिया तो? अब चुपचाप चलो। मुझे क्या, चलो। अरे पर शेर तो उस तरफ है। अभी अभी शेरों का एक बहुत बड़ा झुंड यहाँ से गुजरा है। अरे वाह, क्या नॉलेज है। मिट्टी सूंघ के बता दिया। अरे काहे की नॉलेज, सामने देख। अब तुम तो शेर दिखाने वाले थे, ये तो हाथी है। लगता है मैं फिर भूल गया। एक बार इनकी फोटो खींच लो, यहाँ से बच गए तो शेर भी दिखाता हूँ। बच गए मतलब? अब चुपचाप यहाँ से बैठकर इनका फोटो खींचो, जरा सी भी आवाज नहीं करना, समझे? अरे यार, आवाज नहीं करनी थी। ओह सॉरी, मैं भूल गया। भागो! ये हमेशा उल्टी तरफ क्यों भागता है? अरे इधर भागना है, इधर। ओह सॉरी, भूल गया था।